जो ये करा रहे हैं काम? माय नेम इज राजेश भाटिया सर। अच्छा, राजेश भाटिया। हाँ जी, राजेश भाटिया। हाँ, मैं अपने इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में सर्विस करता हूँ, या मदार में ही। अच्छा जी। तो मुझे हाथ में इसमें प्रॉब्लम हुई काफ़ी, करीब 6 महीने हो गए, और मुझे अभी आज शायद 5वां-6वां दिन ही है शायद। अच्छा, 6 दिन में बहुत आराम हो गया मुझे इससे। अच्छा। हाँ जी, नहीं तो बिल्कुल हाथ ही उठने का बहुत हाथ में पेन हो रहा था सर मेरे, ओके, बहुत ज़्यादा। और ऐसे ही मैं मेरी वाइफ को भी लाया हूँ साथ में। अच्छा अच्छा। वाइफ मेरी लेक्चरर है, ये केमिस्ट्री की। अच्छा। इनके शायद राइट या लेफ्ट किसी पैर में इनकी प्रॉब्लम हुई है। लेफ्ट कौन सा, लेफ्ट राइट है? लेफ्ट वाले में घुटने में। अच्छा। तो करीब इनको 4-5 महीने 5 महीने हो गए इनको पैर में प्रॉब्लम है। आज 4थे दिन है। और इनको भी बहुत ज़्यादा आराम है। अच्छा। आराम से चल रही है, उतर रही है खूब। अच्छा। पहले तो आने को तैयार नहीं थी है। एक दिन मैं लेके आया इनको, फिर कहती दूसरे दिन नहीं आऊंगी मैं। क्या वजह थी? बस उनको ऐसा लगा कि पता नहीं कुछ होगा कि नहीं होगा। फिर कल मेरे साथ आई है दोबारा। आने के बाद में इतनी ज्यादा खुश हुई है, इतनी प्लेजेंट लगा इनको। कहती नहीं आज वो बहुत जल्दी तैयार हो गई। नहीं मेरी छुट्टी भी है, चलो थेरेपी लेके आते हैं। और हेमंत जी और पिंकी जी थेरेपी इनको दे रहे हैं। इनकी बहुत अच्छी मतलब थेरेपी है, इनकी जो पॉइंट्स जो देते हैं बहुत बढ़िया पॉइंट्स देते हैं सर। ये बहुत ही रिलीफ मिल रहा है इससे, बहुत आराम मिल रहा है मुझे भी। आराम से हाथ भी ऊंचा ऊपर है, बाकी काम भी कर रहा हूँ। अभी हमारे घर के 2-3 और हैं, उनको भी लाएंगे। कल पता लगा कि शायद अपने इसका ये जो क्या बवासीर वगैरह का देते हैं ना इसका, हाँ जी, पाइल्स का। तो पाइल्स का बता रहे थे, कोई लेडीज थी, ऑपरेशन की नौबत तक आ गई थी। ऑपरेशन तक पहुँचते पहुँचते उसको इन्होंने बिना ऑपरेशन के उसको ठीक किया। अच्छा। और एक दिन में, ओनली फॉर 1 डेज में ठीक कर दिया उनको। तब देखो मिसेज, छोटे भाई की मिसेज है, उनको भी लाऊंगा, खुद वो एडवोकेट है। और एक है छोटे भाई की मिसेज, उसको गठिया हुई हाथ में, वो बेचारी हाथ ही ऐसा रखती है, ऐसा करके बड़ी मुश्किल से रोटी बेलती है, आटा बड़ी मुश्किल से गूंद रही है। खुद वो भी टीचर है मैथ्स की जी। तो इनका मुझे बहुत अच्छा, ये न्यूरोथेरेपी का इनका बहुत अच्छा लगा सर, ये बहुत ही अच्छा लगा सर। और सभी को वैसे देते रहे थेरेपी, सभी को सेवा करते रहे सभी। सही बात है, सही बात। और आशीर्वाद पाते रहे। हाँ जी, गले में भाई ये न्यूरोथेरेपी पॉइंट दिए जा रहे हैं इनको। अच्छा। उनके द्वारा इनके प्रत्येक ऑर्गन्स एक्टिवेट होते हैं, ब्लड सर्कुलेशन पूरा बहाव बढ़ता है, जिस केमिकल की जरूरत होती है, जिस भी हार्मोन्स की जरूरत होती है, ऑटोमेटिक हमारी बॉडी के अंदर बनना शुरू हो जाती है। और जो भी प्रॉब्लम है, जिस भी कमी की वजह से हुआ, प्रॉब्लम ऑटोमेटिक अपने आप ठीक होता है। हम सिस्टम पे काम करते हैं, ना कि बीमारी पे। बीमारी पे काम करता है सिस्टम। और पेशेंट बहुत संतुष्ट हो जाता है। कोशिश यही रहती है पेशेंट जितना इम्प्रूवमेंट लेके जाए तो अच्छा है। अभी एक सर और आने वाले हैं, उनके भी वाइफ को घुटने का तकलीफ था, वो तो चलने में असमर्थ हो रही थी, लेकिन माँ तो उनको 10-12 दिन हुए, तो काफी बेटर फील कर रही है। अभी आने वाली है मुझे। इस ट्रीटमेंट को न्यूरोथेरेपी ट्रीटमेंट बोलते हैं। न्यूरोथेरेपी ये फिजियोथेरेपी से अलग है क्या? वो डिफरेंट है। फिजियोथेरेपी एक्यूप्रेशर से सब बहुत डिफरेंट है। ये प्राचीन काल की न्यूरोथेरेपी पद्धति है। इसमें पहले जैसे दादा दादी हुआ करते थे, अपने पीठ पे बच्चों को खड़ चढ़ा के चढ़ाते थे, कुदवाते थे, पैर दबा के ठीक करवाते थे। हमारे गुरुजी डॉक्टर लाजपत राय मिरान ने इसको सर्च किया कि हमारी बॉडी के अंदर ऐसा क्या है जो ओनली पॉइंट्स दबाने से, प्रेशर देने से लोग ठीक हो जाते हैं। तो उस पर आधारित ट्रीटमेंट देना शुरू किया और लोग ठीक होते गए। इसमें जैसे कि हम सिस्टम पे काम करते, चाहे वो सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, चाहे घुटने का दर्द है, या माइग्रेन हो, एनी प्रॉब्लम, शुगर, बीपी, थायराइड तक हम ठीक करते हैं। मेरी बेटी को माइग्रेन भी है। ओके। माइग्रेन और अस्थमा दोनों। हाँ, माइग्रेन और अस्थमा। इसमें कुछ सेकंड के लिए, कुछ सारे ऑर्गन्स को मात्र 6 सेकंड के लिए हम प्रेशर करते हैं। 6 सेकंड में आपके ऑर्गन एक्टिवेट होते हैं और ब्लड का बहाव शुरू होता है, प्रॉब्लम ऑटोमेटिक हो जाती है। अभी जो जैसे कि अभी पॉइंट दिए जा रहे हैं, ये कोल्डन शोल्डर के पॉइंट्स दिए जा रहे हैं। ठीक है।
हैंड थोड़ा ऊपर लीजिए। जब सर आए थे आप हाथ इतना भी ऊपर नहीं कर पाए थे, हाथ ऊपर करने में पूरा सीना बाहर आ रहा था। अच्छा। अब आज पूरे गर्व से कहते हैं कि हाथ ऊपर हो रहा है, दर्द में कमी हो गई, लेकिन अभी जरूरत है इसकी। कमी हो गई वीडियो में भी आप बता लीजिएगा। ये मेन पॉइंट है जिसमें जाम हो जाता है, जैसे शोल्डर में जाम होने की वजह से स्टिफनेस होने की वजह से हाथ नहीं होता। पहले से बहुत काफी हल्का हो चुका है। बहुत हल्का, पहले तो बहुत तेज हाथ ही नहीं लगाने देते थे, ये हाल था। मैडम भी डर रही थी कि क्या होगा, पता नहीं ठीक होगा कि नहीं होगा। कौन सा? वो जाएगा पीछे। अंदर बैठना भी आपने लगाया ना, ये इधर आइए आप बैठिए। ये पहले इसमें पहले कितना था? अभी तो कम, पहले काफी था। हाँ इधर हाथों को पकड़ सीधे बैठिए, सीधे नहीं सीधे रखना इसको। अच्छा सीधे बैठेंगे। पहले से कम हुआ ये? अरे आज तो फ्रेश भी 2 बार में हो गया हूँ मैं। क्या बात है? ये तो 3 बार में फ्रेश होता हूँ मैं। 3 या 4 बार हो जाते हैं। डाइजेशन में काफी फर्क है। हाँ डाइजेशन में फर्क पड़ गया, 2 बार में फ्रेश हो गया। ज़्यादा प्रेशर तो नहीं है? नहीं ठीक है, हाथ लाइए। अब आज तो इजी हो रहा है, क्या बात है। आज तो काफी इजी है। कल तो बहुत पेन कर रहा था। बस यहाँ रोक के रखेंगे। हाँ इसी जगह पहना बस, यहाँ ये इसी पॉइंट ये पॉइंट है, बाकी कहीं नहीं पॉइंट, बस उसी पॉइंट पर रहेगा। तो नहीं नहीं इसी का है, थोड़ा छोटा का है। इसमें निकला भी नहीं। मोटी बंद कीजिए। फोल्ड कीजिए। बंद रखना मोटी को। और देखो सबसे बड़ी चीज, इसमें कोई मेडिसिन नहीं देते हैं, बिल्कुल बिना मेडिसिन। साइड इफेक्ट के। जैसा अभी मैडम ने कहा कि बच्चों को पीठ पर करते तो वो ऐसे ही है। बिल्कुल सही है। खोलिए। सबसे बड़ा यही है कि आप डॉक्टर के पास जा रहे हो, वो आपसे फीस भी ले रहा है, दवाई शरीर भी भी खराब दे कर रहा रहा है, है। और साथ में साइड इफेक्ट भी देगा उसके। आपको वो डिजीज ठीक कर देगा, लेकिन दूसरे साइड इफेक्ट हो जाएंगे फिर। बिल्कुल। और यहाँ ये है कि ना तो आपको मेडिसिन लेनी पड़ रही है, ना साइड इफेक्ट हो रहे हैं। हमारे पेशेंट के बिफोर आफ्टर के एक्सरे भी है सर, जिसको ठीक किया हमने। अच्छा। सन 2018 में ट्रीटमेंट किया था, डॉक्टर ने ऑपरेशन सजेस्ट कर दिया था हाँ। कि आपको ऑपरेशन करना, घुटनों में गिर पाट गया है। हाँ। मैंने कहा सिर्फ 1 महीना मुझे दीजिए, हाँ। 1 महीने में जो रिजल्ट आएगा हाँ। वो डिसीजन आपका होगा। उसने 3 महीने दिए, 3 हाँ। महीने बाद चेक वो कीजिए। 100% ठीक है। आज का बिफोर आफ्टर में मेरा एक्सरे है, हाथ में आप देखेंगे। क्या बात वेरी गुड, एक बार खा के दिखाओ। करा के निकल वेरी गया। गुड। ये देखो अभी जी इजीली हो रहा है ना, हाथ पहले नहीं होता था आप जब आए थे और उसके बाद ट्रीटमेंट लेने के बाद कैसा अनुभव नहीं, आप बता बहुत अच्छा अनुभव मेरा। इसका पेन बहुत कम, नहीं समझ लो 100 में से कोई मुश्किल से कोई 10% रह गया। आपका हाथ कहाँ तक लगा उतरता? हाँ मैं ज़्यादा ऊंचाई बस ज़्यादा गया, यहाँ तक गया। इसको इससे यूँ पकड़ता था, सांस से दूसरे से। अच्छा। अब इजी जा रहा है।
जबकि आज 5 दिन है, ज़्यादा दिन भी नहीं होते। 6 दिन में देख लीजिए हाथ सर, नहीं तो इनका हाथ नहीं होता था उठाने में, दर्द बहुत था। आपका फीडबैक दे सकते वेरी नाइस, गॉड ब्लेस यू। ओ फीडबैक मिल रहा सामने, विजुअलाइज सामने मिल रहा है। और एक पेशेंट जो खुद बोलता है वो सत्य होता है, हम रहेंगे उसकी बात अलग होती है। और चेहरे पे खुशी दो सर को, और चेहरे पे जो खुशी है, हंसी होती है, खुशी संतुष्टि होती है ना, बिल्कुल सर, वो सबसे बड़ा एक पिक्चर जो है 100 शब्दों के बराबर होती है। बिल्कुल होता है, राइट सर। ऐसे मैडम आई थी परसों, देखो मैडम का 4th डे है। कैसा लग रहा है मैडम आपको? आज तो बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। तो इनका तो पैर ही नहीं उठ रहा था, मेरा पैर ही नहीं उठ रहा था, बहुत धीरे धीरे चल रही थी मैं, वो भी लंगड़ा के चल रही लग रहा है कि आपको कितने मेरे टाइम, बहुत छोटे बड़े हो रहे थे मुझे तो आज चौथा ही दिन है। कितने टाइम से आप परेशान थे मैम? मैं 3 महीने से परेशान थी, मैं राखी से परेशान हूँ। अच्छा, राखी के टाइम से यहाँ आने के बाद कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा, अब तो चल पा रही हूँ। परसों तो थोड़ी डिप्रेस हो रही थी कि नहीं, डिप्रेस थी परसों की, नहीं मैं कुछ नहीं होगा, फालतू की बातें हैं, कुछ नहीं होगा। मैंने कहा नहीं चलो सही, आप चल के दिखाओ इनको। पहले के सर जब मैं आई थी इनके पैर इतने छोटे बड़े थे, इतने छोटे बड़े मतलब? छोटे पैर थे दोनों। अच्छा, ये डगमग अच्छा, ओके ओके। तो हम सबसे पहले ये चीज देखते हैं, अगर पेशेंट का अगर पैर छोटा बड़ा है तो उसकी प्रॉब्लम का कारण भी वही पहले है। उसको सेट किया, उठने का दर्द है चाहे कमर का दर्द है, पेट से ही करेंगे प्रॉब्लम मोटामोटी ठीक होती है। आप मैडम चल के बताएंगे मैडम पहले क्या चलते थे, अभी भी आप खुद देखिए। पहले क्या चलते थे आप? पहले वाले चाल चल के दिखाइए एक बार थोड़ा सा। पहले ऐसे चलती थी। अच्छा, बिल्कुल, अब क्या चलते हैं आप? अब इजी, बिल्कुल। अरे वाह, एक बार फिर हम करके दिखाओ तो पीछे, लाइक अभी जो नॉर्मल चल रहा है। वेरी गुड। खटक जब 7 तारीख बाद ये स्कूल जाएंगे ना, एक नई मैडम होके जाएंगे, नया फीडबैक होगा। सर बिल्कुल।